सोहनी सोहनी गल्लां विच डिंपल पवे हसदियां जदों मैनू क्यूट लगदी होरां कुड़ियां ना कंपीटिशन करां सारी कुड़ियां ने मैनू फेक लगदी ओ तेरे मेरे प्यार नूं वे इतिहास बनाउणा है इतिहास बनाउणा है। तो हेलो गाइस, आई एम खुशी पारचा। हम लोग ऑफिस पे हैं और ये देखो हर्षू बैठे हुए हैं, फालतू में मुंह बनाया टेढ़ा बेटा। तो कुछ आज मेरे फ्रेंड्स आए हुए हैं मुझसे मिलने, तो अब वो मतलब एक रैपर है, एक सिंगर है, हम लोग उससे सुनते हैं, बाकी मैं दिखाती रहूँगी आगे। वहाँ से स्टार्ट होगा। और भाई ऐसा बताना है, तुम रैप करते हो ना? रैप कौन करता है? नाम बताना और अपने चैनल का नाम बताना और 2 लाइन सुनाना। हाँ हाँ हाँ। क्या मेरे शॉट में बेच रहे हैं? चलो चलो आंटी का तो खुशी शुरू मजा हम सुनेंगे। मेरा चैनल है। कोई ना, तो जाना गाली वाला रेफरेंस नहीं जाना। दो लाइन सुन दे। 2 लाइन सुनूंगा बस। मैं नहीं गा रहा, मैं गाली वाला है। सब पे तुम्हारा गाली वाला है भाई? नहीं, गाली वाला एक नंबर दिल खुश कर देगा। नहीं भाई, ऐसे सुनाते हैं, वही मजा आता है। हां भाई, ब्रो मैं नहीं सुनाऊंगा सबके सामने, मेरी बेइज्जती हो जाएगी। मेरी ठस्से में मेरी रैप चाहती है पहली बात। और मेरा वैसे अभी तक 2 चैनल है। एक म्यूजिक का चैनल है RMS रिकॉर्ड्स, जिसमें भाई का नया गाना आने वाला है, और दूसरा चैनल है अभी सिंग करके, जिसमें स्टोरी वीडियो ये सब जाती है, और तीसरा चैनल बनाया जिसमें हमारी दवा के पक्षोद होती है, जिसमें गाली गलौज सब है, माँ बहन सबकी एक हो जाती है। तो वो खासकर पेरेंट्स के लिए वो वीडियो नहीं है। और ये रैप मैं किसी को नहीं सुनाऊंगा भाई, मैं अब रैप नहीं सुनाऊंगा। मेरे सिंगर भाई जिनका नया गाना आना है, गाने का कुछ अलग सुनाएंगे भाई के पास ले जाओ। क्या सुनूंगा, बताओ, सुना देता हूं। गाने का सुना दो, अपने गाने कुछ क्लिप सुना दो अपने। These are my friend अभी। मैं लाइन सुनाता हूँ आपको नए गाने की। फर्स्ट लाइन है, नया सॉन्ग आ रहा है कल मेरा, कि नहीं आया, कि नई लाइन सुनाता हूँ। सोहनी सोहनी गल्लां विच डिंपल पवे हसदियां जदों मैनू क्यूट लगदी होरां कुड़ियां ना कंपीटिशन करां सारी कुड़ियां ने मैनू फेक लगदी ओ तेरे मेरे प्यार नूं वे इतिहास बनाउणा है इतिहास बनाउणा है जे तू मैनू ना मिलिया मैं मर मुक जाना है वे दिल टुट जाना है। वो क्या करते हैं? ये एडिटर है, फोटो एडिट करता है, बिल्कुल एक नंबर। तो भाई आज की वीडियो हमारी भाई एडिट करेंगे, सेंड कर दियो। और अब पॉपर, तो अब ये हमारे भैया और ये मेरा जो फ्रेंड है, ये रैप वगैरह करने की सोच रहे हैं। सुना दो कोई बात का, तो मैं जानता ही नहीं, पहली बात करनी। नाइस माय ब्रो, नाइस। खुश कर दिया भाई ने। असली असली है, असली, नकली बिल्कुल भी नहीं है। भाई रैप करेगा टाइम पास कैसे? भैया जी रैप सुना दीजिएगा। सुनाओ भाई, सुनाओ। अरे मेरा क्या, सुनाने वाली बात ही नहीं है यहाँ तो पे। आप क्यों शर्मा रहे हो फिर? भाई तो है, शर्मा क्यों रहे थे? आप अच्छा, आप यस। कोई नहीं ये। मैं सुना दी, मैंने कहाँ लिखा यार, तू भी सुना दे। जो पहले लिखा हो, जो पहले लिखा हो कुछ भी। सुना दे कुछ भी यार भाई। थोड़ा सा ही गाऊंगा भाई, आवाज में मेरी मत जाना, आवाज टट्टी है, मैं खुद ही कह रहा हूँ। सही बात। मेरे सामने वाली बेंच पे, सुनाऊं? या सुनाओ सुनाओ। मेरे सामने वाली बेंच पे कोहिनूर का हीरा बैठा है, वो जान है मेरी आज भी, ये दिल मेरा अब भी कहता है तुझसे प्यार करता हूँ, तो चंदो वाला मान ले मुझको, तो अपना दीवाना कैसे सुनाऊं तुझे लव स्टोरी डीएन का बस तू ही चार, हाँ कर दे मेरी जान ना कर तू भी इनकार।
ब्लॉग कौन बनाएगा मेरा? मैं बनाऊंगा। जाओ। तो मैं ब्लॉग में जब एडिटिंग करूंगी तब भी सुनाई देगा। तो अभी आमने सामने नहीं सुना ना। अच्छा गेट बंद कर दे, गेट बंद कर दे, गेट बंद कर दे। अब तो भाई बीट दो भाई को। ये तो सोने लग रहा है रोस्ट किया था। खुशी आ जा। एक भाई का सुनते हैं तो ज्यादा। भाई सॉन्ग सिंगर भाई गाना सुना दो। छोटे से लाइन गाएंगे। थोड़ा पास ले उसको। हमारे सुनाता है मैं नहीं सुनाता मैं सुनाता हूं। भाई क्या है अपना आर्टिस्ट भाई बेस ना होना पड़ता है। सुना जा रहा हूं पर मैंने 4 चूड़ियां सुना है। ये भी वीडियो दिखा दूंगी मैं आपको। 4 चूड़ियां सुना दी मंगे मैं कहना जानता हूं। इसका 2 सॉन्ग लिखा है। एक खुशी भी सेंड किया था मैंने। पता सुना मतलब है इसका एक निकी का मैंने सॉन्ग लिखा है तो वो सुनाता हूं आपको। खुशी वो याद कर रहा है बहुत सुनी गाना वही है उसके लाइन से सुना अच्छा गाना है। ब्लॉग बना ले कर दो खुशी को बुला ले। ब्लॉग बना रहा हूँ ये आएगा बहुत जल्दी आने वाला है। मैं गाऊंगा खुद ही या फिर किसी लड़के को गाऊंगा। रोज रोज अभी वे मिस तेनू करदियां तेरे नाल जीना वे तेरे ते ही मरदियां ओ मेरी तेरे नाल दुनिया वे सारी तू मुक किथे मोड़ ना लई हां तू मैनू एक बारी लव यू ता बोल दे हो बाद विच जान कढ लई हां तू बाद विच जान कढ लई हां तू बाद विच जान कढ लई कला सावे मैं तेरे नाल लैना वे सुखा दा नहीं पता पर दुख सारे सहला मैं ओ कला सावे मैं तेरे नाल लैना वे सुखा दा नहीं पता पर दुख सारे सहला मैं जे कदे रात नू ना नींद तैनू आवे तू फिर मैनू याद कर लई हां तू मैनू एक बारी लव यू ता बोल दे हो बाद विच जान कढ लई हां तू बाद विच जान कढ लई तू बाद विच जान कढ लई। भाई थर्ड तो बहुत ही अच्छा है बहुत बड़े भाई। जिस्मां ते मरदा है रूह विच उतरी वे प्यार किदां करदे आ मेरे कोल सिख लई वे ओ जिस्मां ते मरदा है रूह विच उतरी वे प्यार किदां करदे आ मेरे कोल सिख लई वे ओ मेरी तेरे हथ जान बस निकले मैं रब तो ही रोज मंगदी हां तू मैनू एक बारी लव यू ता बोल दे हो बाद विच जान कढ लई हो तू बाद विच जान कढ लई हां तू बाद विच जान कढ लई। भाई याद तो पूरा भाई ने सॉन्ग सुना बहुत बढ़िया। भाई आता तो पूरा होगा सुना नहीं रहना भाई को पोस्ट करो। नहीं यार हमारे रैप करते हैं ये तो फेमस होने वाला बंदा है फेमस के लिए आता है ब्रो। मिलियनों में जाते हैं मेरी वीडियो बताइए भाई को जाते हैं भाई यार बहुत अच्छा मजा आ गया दिल खुश हो गया। आगे छड़ आई जट्टा चली जट्टी को मैं पैंटली चिकाई पराठा तो ला के देख ले हर साल तेरा नाम बोले तेरा कितना कर दिया जट्टा जट्टी तेरा तू यारी गेड़ा ला के देख ले। सुनना जब मालिक ने पराठा निकालता हम पराठा निकालते हैं भाई पराठा कुछ खा लेंगे भाई इसमें लहंगे में तो धमाल मचा पराठा तो 250 रुपये आ गए। तो फाइनली गाइस शाम हो गई है, वो लोग भी जा चुके हैं और मैं भी अपने घर ही जा रही हूँ थोड़ी देर में। और ये देखो अर्शु बैठे हुए हैं और ये भैया। गाइस अब नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, बाय, टेक केयर सबको, अपना सब ध्यान रखना, लव यू ऑल। तो सो फाइनली गाइस वो लोग तो जा चुके हैं, मैं थोड़ा सा बिजी हो गई थी इसलिए मैं दिखा नहीं पाई, बट अब नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। और ये देखो अर्शु क्या कर रहे हैं।
भाई ने भी रैप करा था, देखा था ना कितना अच्छा रैप करते इन्होंने हैं भैया भी हमारे रैप करते हैं और वो लोग भी बहुत अच्छा गाना गाते हैं यार। उनके भी चैनल को सपोर्ट करना यार, मैं उनका चैनल भी डाल दूंगी। वैसे वो जो सिंगर था ना, वो जो पंजाबी सा लड़का था उस वाले को, उसका नाम अभी है, बहुत अच्छा था वो। और हमारे भैया की भी वीडियो लाइक करो, इनकी तो रहने दो, नहीं करो करो, नहीं करो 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 करो, इनकी भी करो, मजाक था। ओके गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय, लव यू ऑल।